हेलो गाइस, आज एक वीडियो में स्वागत है आप लोगों का। मैं एक गेमिंग कीबोर्ड लेके आया हूँ, बहुत बढ़िया। उसमें RGB लाइट भी चलता है, तो उसका अनबॉक्सिंग करता हूँ। अब वीडियो देखते रहिए कैसा है। उसके बाद लास्ट में बताऊँगा कितना पड़ा और कैसे आपको लेना है कि नहीं। तो अनबॉक्सिंग करता हूँ, वीडियो को आप देख लीजिए। उसका बॉक्स है वो फोक्सिन ब्रांड है उसका। ये है आपका कीबोर्ड, बहुत बढ़िया है। देखते रहिए, पहले अनबॉक्सिंग किया था आप लोगों को दिखाने के लिए, फिर बॉक्स में डाला गया हो। ये देखिए कीबोर्ड, ऐसा बटन ऐसा है। इसका केबल है सर, जो कि अच्छा क्वालिटी का है, बुरा नहीं है, बहुत अच्छा क्वालिटी का है। तो आपको वो स्टार्ट करके भी दिखाया तो कैसा लाइट जलता है। इसे कंप्यूटर में लगा देता है USB में। अभी देखने का जादू आ जाएगा। 1 2 3, ये देखिए। कितना बढ़िया लग रहा है ना, ये टाइप करने में कितना मजा आएगा। वाओ, फिर एक बार दिखाया तो आप लोगों को स्टार्टिंग कैसे चलता है। 1 2 3, ओह गाइस। तो आप लोगों को उसको लेने के लिए आपको ज़्यादा नहीं है, आपको 2499 रुपये देना पड़ेगा, जो कि गेमिंग कीबोर्ड है। एक बार देख लीजिए उसका मॉडल नंबर। RGB बैकलाइट गेमिंग कीबोर्ड फोक्सिन का है, FMK1002। ठीक है, और कैसा लगा आप बोल दीजिएगा कमेंट में। एक बार आप लोगों को लाइट ऑफ करके दिखा देता हूँ। गैस कैसा लगा देख लीजिए, कितना बढ़िया है। फिर एक बार ऑन करके दिखा देता हूँ, मतलब ऑफ करके ऑन करके। 1 2 3, कैसा लगा गाइस कमेंट में बताना। और अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।